पुराना फ्लू फिर से दस्तक दे रहा है। फिर से वही खांसी, जुकाम, बुखार। इन सब से बचने के लिए जनाब तो क्या करें? मार्केट से कच्ची हल्दी लेके आए, टर्मरिक। इसको धो लें, छील लें, छोटा छोटा कद्दूकस कर लें। अब इसको एक गिलास पानी में उबलने दें। जब तकरीबन पानी सूख जाए तो चाहे तो इसमें फिर से पानी डाल के ग्रीन टी की तरह येलो टी बना के पिएं, या फिर इसमें 2 कप भर के दूध डाल दें और इसको उबलने दें। अब इसमें थोड़ी सी चीनी डाल दें और इसको फिर से उबलने दें। इसको छलनी से छान लें और गर्मा गर्म सर्व करें, खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले। इसकी चाय, इसका पानी और इसका मिल्क वॉज ऑल डिलीशियस। प्लीज़ ट्राई इट एंड कमेंट हाउ